Okay, so now we have covered Lok Sabha and Rajya Sabha, and now we will discuss the functions of the parliament. We will cover what functions Lok Sabha and Rajya Sabha perform. So first of all, the main function of the parliament is to frame various laws, to enact legislation. So the main law or the main function, sorry, of the parliament is to frame laws, is to frame legislations or to enact legislations for the country. Now the problem here is that although we say that the primary function or the most important function of the legislature is to frame laws, but in reality the parliament, it merely approves the laws. This is because the laws, they are formed or they are framed or they are enacted by the bureaucracy. जो भी ये IAS officers होते हैं, main जो bill है वो draft करना किसका काम है, वो bureaucracy करती है, and that also in the supervision of the minister concerned. जिस भी डिपार्टमेंट के साथ वो रिलेटेड बिल है, कोई भी स्पोर्ट्स का बिल है, तो जो भी स्पोर्ट्स मिनिस्टर होएगा वो उनके साथ ब्यूरोक्रेसी वो बिल वो पूरा इनैक्ट करेंगे, और जो पार्लियामेंट क्या करती है वो सिर्फ अप्रूव करती है उन लॉज को. सो प्रॉब्लम ये है कि although the original function of framing laws is of the legislature, but these days in reality it merely approves legislation, and the main, the actual task of drafting the bill is performed by the bureaucracy under the supervision of the minister concerned. The substance and even the timing of the bill are decided by the cabinet. No major bill is introduced in the parliament without the approval of the cabinet. तो जो main सारा ये जो काम है जो रियलिटी में होना चाहिए पार्लियामेंट का, वो करता कौन है? कैबिनेट. मेंबर्स अदर देन मिनिस्टर्स कैन ऑल्सो इंट्रोड्यूस बिल्स, बट दीज हैव नो चांस ऑफ बीइंग पास्ड विदाउट द सपोर्ट ऑफ द गवर्नमेंट. अब सपोज बीजेपी की मेजॉरिटी है राइट इन द लोकसभा. अब सपोज कोई कांग्रेस का जो मेंबर है वो कोई बिल इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं. नाउ ऑब्वियसली सिंस कांग्रेस डज नॉट हैव द मेजॉरिटी, तो उनका वो जो बिल है वो पास हो ही नहीं सकता. So one thing I remember, some of you, they don't even know the difference between bill and a law. तो जो bill होता है वो एक कच्चा कानून होता है. Basically जो law होता है, it is introduced in the form of a bill. पहले एक bill introduce होता है, जब वो pass हो जाता है, president के sign हो जाते हैं, then it becomes a law. तो बेसिकली ये जो बिल, अगर कोई बीजेपी की जगह अगर कोई कांग्रेस, रिलेटिंग टू द करंट सिचुएशन, अगर करंटली कोई कांग्रेस का मेंबर वो कोई बिल लेके आ रहे हैं, सो दैट बिल इट हैज़ नो चांसेस ऑफ बीइंग अप्रूव्ड, क्योंकि मेजॉरिटी बीजेपी की है. सो दिस इज़ द रियलिटी. पार्लियामेंट मेयरली अप्रूव करती है लॉज को, और जो प्राइवेट मेंबर्स होते हैं जो कि मेजॉरिटी गवर्नमेंट के पार्ट नहीं है, उनके जो बिल्स हैं उनका पास होना इज लाइक इम्पॉसिबल. सो दिस इज अबाउट द लेजिस्लेटिव फंक्शन ऑफ द पार्लियामेंट. Now control of executive and ensuring its accountability. We have already discussed that the executive, it is responsible to the Lok Sabha, it is responsible to the houses of the parliament. So the main, now since it is responsible, through this way, through debates, through the questions, the parliament, it tries to control the executive or it tries to ensure its accountability. Jo bhi bill hai, jaise currently we know farmers bill, right? So almost every other person, they are criticizing that bill. So this, to executive ne ye bill banaya. Now the Lok Sabha, unko pata hai that people of this country, they are not in the favor of this bill. So this way they are exercising their control over the executive by asking them various questions. उनसे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जीक्यूटिव से, उनके साथ डिबेट्स होती हैं. तो इस तरीके से जो लोकसभा है वो एग्जीक्यूटिव के ऊपर अकाउंटेबिलिटी मेंटेन करते हैं, उनकी जो उनके ऊपर कंट्रोल बनाया जाता है, सो दैट द एग्जीक्यूटिव वो कुछ ऐसे लॉज ना बना दें जो कि हमारी जो कंट्री है, द पीपल ऑफ दिस कंट्री हु विल नॉट सपोर्ट दोज काइंड ऑफ लॉज और दोज और सच काइंड ऑफ लॉज विच विल नॉट बी इन द फेवर ऑफ द पीपल ऑफ दिस कंट्री. सो दिस वे
एग्जीक्यूटिव इज कंट्रोल्ड बाय द लोकसभा. लोकसभा अपनी डिबेट्स के थ्रू, अपने क्वेश्चंस के थ्रू एग्जीक्यूटिव के ऊपर कंट्रोल करती हैं. दे आस्क द एग्जीक्यूटिव दैट व्हाई सच काइंड ऑफ लॉ, पीपल आर नॉट इन फेवर ऑफ दिस, व्हाई आर यू डूइंग दिस. सो कुछ भी, दिस वे द एग्जीक्यूटिव इट इज कंट्रोल्ड बाय द पार्लियामेंट. अदर दैन लेजिस्लेटिव एंड द कंट्रोल ऑफ द एग्जीक्यूटिव द थर्ड फंक्शन इज फाइनेंशियल फंक्शन. अब अगर हमारी गवर्नमेंट कोई भी नया लॉ लेके आती है, जैसे कि कोई नया टैक्स आ गया, राइट, सो जो लोकसभा है या फिर जो पार्लियामेंट है वो गवर्नमेंट से पूछेंगे दैट वाई दिस न्यू टैक्स. सो दिस वे जो भी नया टैक्स आता है या फिर जो भी टैक्स कलेक्ट करती है गवर्नमेंट को, उसको स्पेंड कैसे किया जा रहा है, ऑल दिस इज आस्क्ड बाय द पार्लियामेंट टू द गवर्नमेंट. एंड दिस वे दे कंट्रोल द एग्जीक्यूटिव एंड दिस इज देयर फाइनेंशियल फंक्शन. सो बेसिकली जो भी फाइनेंसेस हैं हमारी कंट्री के, वो किस तरीके से स्पेंड कर रही है गवर्नमेंट, दैट इज कंट्रोल्ड बाय द पार्लियामेंट. सो दिस इज द फाइनेंशियल फंक्शन. नेक्स्ट इज रिप्रेजेंटेशन. सो पार्लियामेंट जो है वो एक रिप्रेजेंट करती है द एंटायर ग्रुप्स दैट आर प्रेजेंट इन आर कंट्री. डिफरेंट रीजनल, सोशल, इकोनॉमिक एंड रिलीजियस ग्रुप्स, दे आर अ पार्ट ऑफ आर पार्लियामेंट. पीपल फ्रॉम ऑल डिफरेंट बैकग्राउंड्स, दे फॉर्म अ पार्ट ऑफ आर पार्लियामेंट एंड दैट इज़ वाई द पार्लियामेंट इट रिप्रेजेंट्स डाइवर्जेंट व्यूज ऑफ दीज मेंबर्स हु आर फ्रॉम डिफरेंट बैकग्राउंड्स. द अदर मेन फंक्शन ऑफ द पार्लियामेंट इज द डिबेटिंग फंक्शन. पार्लियामेंट इज द हाइएस्ट फोरम ऑफ डिबेट इन द कंट्री. देयर इज नो लिमिटेशन ऑन इट्स पावर ऑफ डिस्कशंस. मेंबर्स दे आर फ्री टू स्पीक ऑन एनी मैटर विदाउट फियर. सो बेसिकली जो पार्लियामेंट है वो डिबेटिंग फंक्शन उनका बहुत इंपॉर्टेंट है एंड इसी डिबेट के थ्रू ही वो जो लोगों के इंटरेस्ट हैं उनको बचा के रखते हैं. थ्रू दिस डिबेट ओनली दे मेक श्योर दैट द एग्जीक्यूटिव इज नॉट डूइंग समथिंग विच विल नॉट बी लाइक्ड बाई द पीपल. सो दिस इज द अदर फंक्शन. दिस मेक्स इट पॉसिबल फॉर द पार्लियामेंट टू एनालाइज एनी और एवरी इशू दैट फेसेज द नेशन. दीज डिस्कशंस कॉन्स्टिट्यूट द हार्ट ऑफ डेमोक्रेटिक डिसीजन मेकिंग. Now this is the image showing all the functions of the parliament. There are legislative powers, executive powers, financial powers, constituent powers, judicial powers, electoral powers and other powers. सो नाउ कॉन्स्टिट्यूएंट फंक्शन. अब हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर अगर कुछ अमेंड करना है, कुछ चेंज करना है, तो दैट कैन ऑल्सो बी डन बाय द पार्लियामेंट. नेक्स्ट इज इलेक्टोरल फंक्शन. इसके अंदर आ जाता है कि जो इलेक्ट करने के फंक्शंस है, तो हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था प्रेजिडेंट और वाइस प्रेजिडेंट को जो इलेक्ट करते हैं वो पार्लियामेंट इलेक्ट करती है. सो दिस इज देयर इलेक्टोरल फंक्शंस. Other than that, there are judicial functions. This also we have covered in the previous chapter. कि अगर president को impeach किया जाता है तो जो हमारा जिस एक हाउस में जो इनिशिएटिव है उनको रिमूव करने का, वो इनिशिएट होएगा जो प्रपोजल, और जो दूसरा हाउस है इट विल एक्ट काइंड ऑफ द इन्वेस्टिगेटिव हाउस. इट विल कंसिडर दैट वाई द प्रेजिडेंट इज बींग इम्पीच्ड, वाई दिस प्रपोजल. सो दिस वे दे एक्ट, दे परफॉर्म सम ऑफ द जुडिशियल फंक्शंस. दे कंसिडर द प्रपोजल्स फॉर रिमूवल ऑफ प्रेजिडेंट, वाइस प्रेजिडेंट एंड द जजेस ऑफ हाई कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट. सो दिस वे द पार्लियामेंट इट परफॉर्म forms various legislative functions, electoral functions, constituent functions and many other type of financial functions. So this was about the functions of the parliament. Now there is difference between Lok Sabha's powers and the Rajya Sabha's powers. So ab hum ye dekhenge ki Lok Sabha aur Rajya Sabha ki powers mein kya difference hai. फर्स्ट ऑफ ऑल स्पेशल पावर्स ऑफ राज्यसभा. अब हमने ये पढ़ा था दैट राज्यसभा इज ऑल्सो कॉल्ड काउंसिल ऑफ स्टेट्स. दैट मीन्स जो राज्यसभा है वो हमारे स्टेट्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है. सो दिस इज द स्पेशल पावर ऑफ द राज्यसभा वेयर एनी प्रपोजल, अगर गवर्नमेंट ने कोई भी स्टेट से रिलेटेड कोई भी अगर मैटर है उसको अगर द गवर्नमेंट इट वॉन्ट्स टू मूव फॉरवर्ड विद इट, देन द कंसेंट एंड अप्रूवल ऑफ राज्यसभा इज मस्ट. हमें ये पता है कि देर आर थ्री लिस्ट.
देयर इज अ यूनियन लिस्ट, देयर इज अ स्टेट लिस्ट एंड देयर इज कॉन्करेंट लिस्ट। तो स्टेट लिस्ट में जो भी मैटर्स मेंशनड है उनके ऊपर लॉज कौन बना सकता है? स्टेट्स बना सकते हैं। बट इन केस द यूनियन पार्लियामेंट और हमारा जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो अगर किसी स्टेट लिस्ट से कोई भी मैटर, सपोज कोई भी मैटर है स्टेट लिस्ट में और द यूनियन पार्लियामेंट वो चाहती है कि इस मैटर को स्टेट लिस्ट से रिमूव करके लेट्स पुट इट इन द कॉन्करेंट लिस्ट और इन द यूनियन लिस्ट, तो अगर ऐसा कोई काम है, ऐसा कोई मैटर है, सो ऐसे मैटर को फॉरवर्ड करने के लिए जो राज्यसभा है उनकी कंसेंट उनको लेनी पड़ेगी। इफ़ द यूनियन पार्लियामेंट विशेस टू रिमूव अ मैटर फ्रॉम द स्टेट लिस्ट टू ईदर द यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट इन द इंटरेस्ट ऑफ द नेशन, देन अप्रूवल ऑफ राज्यसभा इज नेसेसरी। सो अगर कोई आपको पूछे कि राज्यसभा स्टेट के इंटरेस्ट को कैसे प्रोटेक्ट करता है, सो दिस इज वन एग्जाम्पल। अगर हमारी यूनियन पार्लियामेंट स्टेट लिस्ट के साथ कोई भी छेड़छाड़ करते हैं सो ऐसे केस में राज्यसभा की जो अप्रूवल है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट इज पावर्स एक्सरसाइज्ड ओनली बाय द लोकसभा। अब हमने ये तो देख लिया कि स्टेट के मामले में जो स्पेशल पावर है वो राज्यसभा के पास है। अब कुछ ऐसे पावर्स हैं जो सिर्फ लोकसभा के पास हैं, सो दोज पावर्स आर द राज्यसभा कैन नॉट इनिशिएट, रिजेक्ट और अमेंड मनी बिल। तो अब देर आर different kind of bills, there is ordinary bill, there is financial bill, there is money bill. तो ये जो money bill होता है जो कि money से related matters के बारे में होता है, वो जो money bill है राज्यसभा उसको initiate नहीं कर सकती। वो bill, money bill can only be initiated in the लोकसभा, और राज्यसभा लोकसभा में इनिशिएट होएगा वो बिल एंड देन व्हेन इट इज़ पास्ड इन द लोकसभा इट विल गो टू द राज्यसभा। अब राज्यसभा ऑर्डिनरी, अगर कोई ऑर्डिनरी बिल होता तो राज्यसभा उसमें अमेंडमेंट कुछ कर सकती है। राज्यसभा कैन सजेस्ट अमेंडमेंट, दे कैन मेक अमेंडमेंट, वो बोलेगी कि नहीं इसको ऐसे चेंज करो, ये वो दिस वे इट इज़ मच बेटर। बट इन केस ऑफ मनी बिल राज्यसभा सिर्फ सजेस्ट कर सकती है कि ओके यू कैन चेंज दिस, बट लोकसभा के ऊपर है वो उसको मानेंगे या नहीं मानेंगे, राइट? तो राज्यसभा सिर्फ कंसिडर करती है मनी बिल को, इट कैन नॉट चेंज एनीथिंग इन दैट। मोर ओवर राज्यसभा के पास 14 डेज का टाइम होता है, अगर 14 डेज के अंदर अंदर राज्यसभा ने मनी बिल पास नहीं किया तो दैट विल बी कंसिडर एज पास्ड, तो कंसिडर किया जाएगा कि बस पास हो गया है। तो इन केस ऑफ मनी बिल लोकसभा की पावर्स ज़्यादा है एज कंपेयर्ड टू द राज्यसभा। सो द राज्यसभा कैन नॉट इनिशिएट, ना ही इनिशिएट कर सकते हैं, ना ही रिजेक्ट कर सकते हैं एंड ना ही अमेंड कर सकते हैं मनी बिल। द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स इज रिस्पॉन्सिबल टू द लोकसभा एंड नॉट राज्यसभा। तो जैसे हमने पहले डिस्कस किया, लोकसभा में जिसकी मेजॉरिटी है वो गवर्नमेंट बनाएंगी, इसीलिए वो रिस्पॉन्सिबल किसको है? लोकसभा को। तो जो नो कॉन्फिडेंस मोशन है वो लोकसभा में आएगा, ना कि राज्यसभा में। देयरफॉर राज्यसभा कैन क्रिटिसाइज the government but cannot remove it. So this is about the special powers of the Lok Sabha. Now, how does the parliament make laws? अब हमने देखा कि parliament का जो main function है वो है laws बनाना। तो ये law कैसे बनता है? So first of all, एक bill बनाया जाता है। बिल बेसिकली एक कच्चा कानून होता है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अ बिल इज़ अ ड्राफ्ट ऑफ द प्रपोज्ड लॉ। देयर कैन बी डिफरेंट टाइप्स ऑफ बिल। व्हेन अ नॉन मिनिस्टर प्रपोजेज अ बिल इट इज़ कॉल्ड अ प्राइवेट मेंबर्स बिल। अ बिल प्रपोज्ड बाय अ मिनिस्टर इज डिस्क्राइब्ड एज अ गवर्नमेंट बिल। तो अमित शाह जैसे वो मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट थे, एमपी थे, बट फिर उनको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बना दिया गया तो वो क्या बन गए? मिनिस्टर। तो अगर वो कोई बिल इंट्रोड्यूस कर रहे हैं दैट बिल विल बी कॉल्ड गवर्नमेंट बिल। बट अगर कोई नॉन मिनिस्टर, अगर कोई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर नहीं है या कैबिनेट मिनिस्टर नहीं है, अगर कोई ऐसा बंदा, सपोज कांग्रेस का बंदा, वो कोई बिल इंट्रोड्यूस कर रहे हैं दैट बिल विल बी कॉल्ड एज प्राइवेट मेंबर्स बिल। So the first process is to introduce a draft of the proposed law which is a bill. तो सबसे पहले एक bill introduce होता है and उसके बाद उस bill के ऊपर debate होती है। In fact this thing is also debated that why this bill, what is the need for introducing this bill. So first a bill is introduced and it can either be a private member's bill or it can either be a government bill and उसके बाद bill के ऊपर debate होती है।
है. नाउ विद इन द पार्लियामेंट अ बिल मे बी इंट्रोड्यूस्ड इन द लोकसभा और राज्यसभा बाय अ मेंबर ऑफ द हाउस. अ मनी बिल कैन बी इंट्रोड्यूस्ड ओनली इन द लोकसभा. वंस पास्ड देयर इट इज सेंट टू द राज्यसभा. अब हमने देखा कि जो बिल है वो किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस हो सकता है, बट एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड द मनी बिल इट कैन ओनली बी इंट्रोड्यूस्ड इन द लोकसभा एंड देन इट इज़ पास्ड टू द राज्यसभा. नाउ अ लार्ज पार्ट ऑफ डिस्कशन ऑन द बिल टेक्स प्लेस इन द कमेटीज़. अब क्योंकि पार्लियामेंट में तो बहुत ज़्यादा मेम्बर्स हैं, अब इतने सारे मेम्बर्स बैठ के एक बिल के ऊपर जो एक इफेक्टिव डिस्कशन है दैट कैन नॉट हैपन. इसीलिए हमारे जो पार्लियामेंट में है वो कुछ कुछ कमेटीज़ बनाई जाती हैं. वी कॉल देम एज पार्लियामेंट्री कमेटीज़. तो वो जो कमेटीज़ होती हैं उसके अंदर कुछ मेम्बर्स होते हैं और वो कमेटीज़ उस बिल को ज़्यादा अच्छे से कंसिडर करते हैं, ज़्यादा अच्छे से उसके ऊपर देखते हैं दैट वाई दिस बिल, ऑल द इम्पॉर्टेंट थिंग्स विच आर रिलेटेड टू दैट बिल. सो वो कमेटीज़ उस बिल को देखते हैं. अब क्योंकि ये जो कमेटीज़ होती है वो एक तरह से पार्लियामेंट का ही काम कर रही हैं, दैट इज़ वाई दीज कमेटीज़ आर ऑफन रेफर्ड टू एज मिनिएचर लेजिस्लेचर्स. सो दिस इज़ द सेकेंड स्टेज इन द लॉ मेकिंग प्रोसेस. तो बिल इंट्रोड्यूस हो गया, उसके ऊपर डिबेट हो रही है एंड देन द बिल इज़ सेंट टू द कंसर्न्ड कमेटीज़ विच आर ऑल्सो कॉल्ड मिनिएचर लेजिस्लेचर्स. नाउ अब जब डिस्कशन हो जाती है देन द बिल इज़ वोटेड अपॉन. अब वोट होती है. Now, if a non-bill money bill is passed by one house, it is sent to the other house where it goes through the exactly same procedure. Now, अगर तो कोई नॉन मनी बिल है, अगर लोकसभा में इनिशिएट हुआ था, सेम वे डिस्कशन होएगी, देन वोटिंग होएगी, राइट? सिमिलरली देन इट विल गो टू द अदर हाउस, तो वोटिंग होएगी, डिस्कशन होएगी, सेम प्रोसेस विल बी फॉलोड. बट मनी बिल के केस में ऐसा नहीं होता. राज्यसभा उसको बस डिस्कस कर सकते हैं बट उसमें कुछ अमेंडमेंट्स नहीं कर सकता. नाउ इन केस लोकसभा में सपोज कोई बिल इंट्रोड्यूस हुआ था बट राज्यसभा में नॉन मनी बिल है एंड राज्यसभा इट सेज दैट नो वी डू नॉट अग्री विद दिस बिल, हम उसको पास नहीं कर रहे हैं, देन इन सच काइंड ऑफ सिचुएशन एक जॉइंट सेशन ऑफ पार्लियामेंट इज कॉल्ड. तो लोकसभा और राज्यसभा दोनों को एक जॉइंट सेशन बुलाया जाता है एंड इन दैट सेशन देन इट विल बी डिस्कस्ड, दैट बिल इज डिस्कस्ड. तो जॉइंट सेशन जो है वो कौन बुलाते हैं? प्रेसिडेंट बुलाते हैं, बट उनके ऊपर उनको देखता कौन है? वो देखते हैं हमारे स्पीकर ऑफ द लोकसभा. सो जब इन केस अगर तो दोनों हाउसेस में पास हो गया, लोकसभा में कोई बिल आया था, लोकसभा में पास हो गया, देन इट वेंट टू राज्यसभा, राज्यसभा में भी पास हो गया एंड देन इट गोज़ टू द प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट जब उनको साइन कर देते हैं देन दैट बिल बिकम्स अ लॉ. इन केस एक हाउस में पास हो गया, दूसरे में पास नहीं हो पा रहा है, देन अ जॉइंट सेशन इज कॉल्ड बाय द प्रेसिडेंट. प्लीज कॉन्सेंट्रेट, अ जॉइंट सेशन इज कॉल्ड बाय द प्रेसिडेंट एंड देन उसके ऊपर प्रिसाइड कौन करता है? वो करते हैं स्पीकर ऑफ लोकसभा. तो जॉइंट सेशन में फिर देखा जाता है और बिल को पास किया जाता है अकॉर्डिंगली. बट इन केस ऑफ मनी बिल सिर्फ लोकसभा का ही काम है, लोकसभा टेक्स केयर ऑफ एवरीथिंग रिलेटेड टू द मनी बिल. नाउ व्हेन अ बिल इज पास्ड बाय बोथ द हाउसेस इट इज सेंट टू द प्रेसिडेंट फॉर हिज असेंट. द असेंट ऑफ द प्रेसिडेंट रिजल्ट्स इन द इनएक्टमेंट ऑफ द बिल इनटू अ लॉ. अब जैसे ही प्रेसिडेंट उसको साइन कर देंगे दैट बिल विल बिकम अ लॉ. सो दिस वे अ लॉ कम्स इनटू फॉर्म. सो बिल फिर जैसे डिस्कशन होती है, वोटिंग होती है, दिस वे अ बिल बिकम्स अ लॉ एंड अ लॉ इज फॉर्म्ड. नाउ हाउ डज द पार्लियामेंट कंट्रोल द एग्जीक्यूटिव. अब हमने जब देखा था पार्लियामेंट के फंक्शंस, तो हमने ये देखा था दैट द पार्लियामेंट कंट्रोल्स द एग्जीक्यूटिव. पार्लियामेंट एग्जीक्यूटिव के ऊपर कंट्रोल रखती है, बट ये कंट्रोल पार्लियामेंट तभी रख पाएगी अगर वो इफेक्टिवली काम करेगी, अगर वो फियरलेसली काम करेगी. नाउ इन केस जो फार्मर्स बिल है, राइट, अगर मोदी ने वो बनाया वो बिल, अब अगर पार्लियामेंट उसके ऊपर डिस्कशंस ही नहीं करेगी, क्वेश्चंस ही रेज नहीं करेगी गवर्नमेंट के डर से दैट नो लेट्स नॉट डू दिस, देन हाउ विल द पार्लियामेंट कंट्रोल द एग्जीक्यूटिव? ऑब्वियसली देयर इज़ नो क्वेश्चन ऑफ कंट्रोलिंग द एग्जीक्यूटिव देन. सो
ये जो कंट्रोल है वो पार्लियामेंट तभी बना सकती है अगर वो फियरलेसली काम करेगी, इफेक्टिवली वर्क करेगी, क्वेश्चंस पूछेगी, ज़्यादा से ज़्यादा डिबेट्स होएंगी. सो दिस इज़ हाउ द पार्लियामेंट कैन कंट्रोल द एग्जीक्यूटिव. फॉर इंस्टेंस, नो एक्शन कैन बी टेकन अगेंस्ट अ मेंबर फॉर वॉट एवर द मेंबर मे हैव सेड इन द लेजिस्लेचर. दिस इज़ नोन एज अ पार्लियामेंट्री प्रिविलेज. तो क्योंकि पार्लियामेंट्री प्रिविलेज है, जो भी मेंबर है पार्लियामेंट का, ही कैन स्पीक फेयरलेसली, उनके पास प्रिविलेज है, उनके ऊपर कोई भी एक्शन है नहीं लिया जा सकता. सो द मेंबर्स दे शुड एक्सरसाइज दीज प्रिविलेजेस एंड वर्क इफेक्टिवली एंड फियरलेसली. द प्रिजाइडिंग ऑफिसर ऑफ द लेजिस्लेचर हैज़ द फाइनल पार्ट्स इन डिसाइडिंग मैटर्स ऑफ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज. सो अगर कोई भी मेंबर जो है पार्लियामेंट का, अगर वो कोई भी ब्रीच करते हैं ये जो उनको प्रिविलेजेस मिली हैं, दैट येस यू कैन टॉक, यू कैन से वॉट एवर यू वॉन्ट टू से, बट अगर कुछ ब्रीच होता है देन दैट विल बी डिसाइडेड बाय द प्रिजाइडिंग हाउस ऑफ द लेजिस्लेचर. द मेन पर्पज ऑफ सच प्रिविलेजेस इज टू एनेबल द मेंबर्स ऑफ द लेजिस्लेचर टू रिप्रेजेंट द पीपल एंड एक्सरसाइज इफेक्टिव कंट्रोल ओवर द एग्जीक्यूटिव. सो दिस वे parliamentary privileges are given to the members of the parliament. They can speak fearlessly and this way they can exercise control over the executive. By fearlessly asking them questions, by fearlessly debating, they can exercise their control over the executive. Now, वो control exercise कैसे करेंगे? एक तो वही हो गया, through डिबेट्स, बहुत ज़्यादा डिबेट्स के साथ, डिस्कशंस के साथ, डेलीब्रेशंस के साथ, लॉज को अप्रूव करके या रिफ्यूज़ करके, फाइनेंशियल कंट्रोल के थ्रू. दे कैन आस्क द गवर्नमेंट, आपने इतना जो टैक्स इकट्ठा किया था वो कहाँ स्पेंड किया, या फिर आपने ये नया टैक्स क्यों लगाया. सो ये सारे मेथड्स हैं. और एक है नो कॉन्फिडेंस मोशन, अगर मेजॉरिटी नहीं है तो दे कैन पास अ नो कॉन्फिडेंस मोशन अगेंस्ट द गवर्नमेंट एंड आस्क देम टू रिज़ाइन. सो इस तरीके से जो हमारी पार्लियामेंट है, इट कैन एक्सरसाइज कंट्रोल ओवर द एग्जीक्यूटिव. नाउ एंटी डिफेक्शन लॉ. अब होता क्या था पुराने टाइम पे, सपोज कोई भी एक, सपोज अमित शाह, राइट, उन्होंने बीजेपी की तरफ से ही स्टूड इन द इलेक्शंस और वो इलेक्ट हो गए, राइट. बट अब बीजेपी की मेजॉरिटी नहीं आई तो बीजेपी गवर्नमेंट नहीं बना पाएगी. बट कांग्रेस के पास ऑलमोस्ट मेजॉरिटी बनाने जितने मेंबर्स हैं और उनके पास बस थोड़े कम मेंबर्स हैं, तो अमित शाह क्या करेंगे, इलेक्ट वो बीजेपी की तरफ से हुए थे बट बाद में वो क्या करेंगे, ही विल एक्सरसाइज डिफेक्शन, वो अपनी पार्टी चेंज कर लेंगे. तो इसको कहते हैं डिफेक्शन. बेसिकली किसी और पार्टी से आप इलेक्ट हुए हो एंड देन यू चेंज योर पार्टी. सो ये जो डिफेक्शन है ये पुराने टाइम में बहुत चलता था, क्योंकि ज़्यादातर पार्टीज़ की मेजॉरिटी नहीं बनती थी. सपोज़ किसी भी पार्टी की मेजॉरिटी नहीं है और मैक्सिमम जो है किसी पार्टी के 220 मेंबर्स हैं, तो वो क्या करेंगे, वो दूसरे जो मेंबर्स हैं, जो दूसरी पार्टीज़ के मेंबर्स हैं जो इलेक्ट हुए हैं, वो उनको लालच देंगे दैट यू कम जॉइन आर पार्टी एंड वी विल, हम आपको मिनिस्टर बनाएंगे, हम आपको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनाएंगे. सो ये डिफेक्शन होता था, बेसिकली अपनी पार्टी चेंज कर लेना इलेक्ट होने के बाद. सो इन दी अर्लियर टाइम्स दिस वॉज प्रिवेलेंट अलॉट, क्योंकि कोलिजन गवर्नमेंट्स थी उस टाइम पे, मेजॉरिटी कम आती थी. सो क्योंकि ये डिफेक्शंस बहुत ज़्यादा होती थी, मोस्ट ऑफ द मेंबर्स ऑफ द लेजिस्लेचर्स आर इलेक्टेड ऑन अ टिकट ऑफ सम पोलिटिकल पार्टी. वॉट वुड हैपन इफ दे डिसाइड टू लीव द पार्टी आफ्टर दे आर गेटिंग इलेक्टेड. फॉर मेनी ईयर्स आफ्टर इंडिपेंडेंस दिस इशू वॉज अनरिजॉल्व. फाइनली देयर वॉज एन अग्रीमेंट अमंग द पार्टीज दैट अ लेजिस्लेचर हु इज इलेक्टेड टू वन पार्टीज टिकट मस्ट बी रिस्ट्रिक्टेड फ्रॉम डिफेक्टिंग टू द अनदर पार्टी. तो ये जो डिफेक्शन लॉ है, ये यही डिफेक्शन को रोकने के लिए दिस एंटी डिफेक्शन लॉ वॉज फ्रेम्ड, सो दैट जो मेम्बर्स हैं वो एक पार्टी से इलेक्ट होने के बाद अपनी पार्टी ना चेंज कर पाए. तो अमेंडमेंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन वॉज मेड एंड 52nd अमेंडमेंट एक्ट वॉज मेड इन 1985 एंड दिस इज नोन एज द एंटी डिफेक्शन अमेंडमेंट.
इट हैज़ ऑल्सो बिन सब्सिक्वेंटली मॉडिफाइड बाई 91st अमेंडमेंट. अब जो 52nd अमेंडमेंट थी उसमें कुछ चेंजेस करने पड़े, इसलिए हमने फिर 91st अमेंडमेंट लाई गई. द प्रिजाइडिंग ऑफिसर ऑफ द हाउस इज द अथॉरिटी हु टेक्स फाइनल डिसीजन इन ऑल सच केसेस. नाउ प्लीज़ कॉन्सेंट्रेट ऑन दिस. अगर किसी भी मेम्बर ने सपोज डिफेक्शन किया है तो उसका जो ये जो केस है, तो वो केस में जो फाइनल डिसीजन है वो किसका होएगा? प्रिजाइडिंग ऑफिसर ऑफ द हाउस. लोकसभा के केस में किसका होएगा? स्पीकर ऑफ द लोकसभा. तो इसको प्रेसिडेंट या फिर प्राइम मिनिस्टर के साथ कंफ्यूज नहीं करना. जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर ऑफ द हाउस है उनका जो होगा फाइनल डिसीजन होएगा इन केसेस रिलेटिंग टू डिफेक्शन. इफ़ इट इज़ प्रूव्ड दैट अ मेम्बर हैज़ डिफेक्टेड देन सच मेम्बर लूज द मेम्बरशिप ऑफ द हाउस. तो अगर प्रूव हो गया दैट येस यू हैव डिफेक्टेड देन ही विल लूज द मेम्बरशिप ऑफ द हाउस. बिसाइड सच अ पर्सन इज ऑल्सो डिसक्वालिफाइड फ्रॉम होल्डिंग एनी पोलिटिकल ऑफिस लाइक मिनिस्टरशिप. नाउ डिफेक्शन क्या है? अगर कोई मेंबर, सपोज कोई आज वोटिंग होनी है राइट, और सब मेंबर्स का होना ज़रूरी है, एंड एनी मेंबर वो He is absent, he is abstaining from being present. So this will also amount to defection. या फिर किसी पार्टी ने ये बोला, सपोज आज कोई भी वोटिंग होनी थी और कांग्रेस ने बोला अपने मेंबर्स को कि हमने इसके अगेंस्ट वोट करना है, बट कांग्रेस के जो मेंबर्स हैं वो उसके फेवर में वोट कर रहे हैं. सो ऑब्वियसली दे आर नॉट बीइंग विद देयर पार्टी. दिस विल ऑल्सो अमाउंट टू डिफेक्शन. सो If a member remains absent in the house when asked by the party leadership to remain present or votes against the instructions of the party or voluntarily leaves the membership of the party, it is deemed as defection. So this is defection. अब ये जो 52nd amendment है, 91st amendment है, इसमें और भी बहुत ज़्यादा है detail में, but since this class is for beginners, I am just explaining you the basics. And in the upcoming classes, we will discuss this all in more and more detail. Now this was all about this chapter. We covered what is parliament, we covered functions of the parliament, we covered what is the difference between the powers of Lok Sabha and Rajya Sabha, we discussed anti-defection laws, and also we discussed how parliament exercises control over the executive. Humne sare basics cover kar liye hain, and now we will discuss two sample MCQs. So in what ways does the parliament exercises control over the executive? Through parliamentary committees, through consultative committees of various ministers, by making the administrations send periodic reports, by compelling the executive to issue writs. So we have already discussed this, that jo parliamentary committees hoti hain jinko hum miniature legislature bhi bolte hain, उनके थ्रू जो पार्लियामेंट है वो एग्जीक्यूटिव के ऊपर कंट्रोल एक्सरसाइज करते हैं. अगर गवर्नमेंट ने कोई भी लॉ इंट्रोड्यूस किया है, कोई भी बिल इंट्रोड्यूस किया है, तो वो जो कमेटीज़ हैं वो उनको अच्छे से कंसिडर करेंगी, वो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म करेंगी. सो थ्रू दीज कमेटीज़ द पार्लियामेंट एक्सरसाइजेज कंट्रोल ओवर द एग्जीक्यूटिव. सो द सॉल्यूशन इज़ ए. नेक्स्ट इज, Which of the following presides over the joint session of Lok Sabha and Rajya Sabha in India? तो in case Lok Sabha और Rajya Sabha में कोई bill pass नहीं हो रहा है, then a joint session is called. और वो call कौन करता है? President. बुलाते President है, but उसके ऊपर preside कौन करता है? Speaker of the Lok Sabha. So the answer is D. So this was all about chapter 5. I hope it is clear to you all. Thank you.